जी अलकुम दोस्तों है आप सब खैरियत से होंगे आज मेरे जेब में जो एक बीमारी थी जिसके यूनिक किस्म के पेशेंट हमारे पास पिछले साल आए उस हवाले से था क्योंकि वो जहन में रह गई कि ये एक ऐसी चीज़ है जो कि एड्रेस करने की ज़रूरत है मगर उससे पहले मैं आपसे शेयर ये करना चाहता हूँ कि कई दफ़ा जो बीमारी होती है वो बड़ी सिंपल और कामन होती है और बड़े आसानी से म आपकी में थोड़ी सी तब्दीली करके चेंज कर दी जाती है और उस पर बेहतरी लाई जा सकती है मगर होता ही है कि उसकी नॉर्मल क्लेचर ऐसी होती है कि एक पेशेंट को आप एक कंटिन्यूस और बड़े फेयर के अंदर डाल देते हैं बस हम आम तौर पर हमारे ये तक मेजोरिटी को देखा थी कि हर घर के अंदर अब शुगर का मरीज है लेकिन जब आप उसको डायबिटीज़ मलाइटस कह देते हैं तो एक भारी भरकम नाम से जो है ना इंसान एक खौफ़ का शिकार भी हो जाता इसी तरह के एक पेशेंट और उनकी हिस्ट्री ये थी कि शी वज़ फिफ्टी फाइव ईयर्स ऑफ एज फिफ्टी फाइव या फिफ्टी सिक्स और हिस्टोरिक हुआ क्या कि उनको जॉइंट पेन था जैसे आप जोड़ों का दर्द वग़ैरह और पिछले साल की बात तो वो मुख्तलिफ़ डॉक्टर से इलाज करवाते हुए नेशनल हॉस्पिटल पहुँची उन्होंने उनके जब ब्लड टेस्ट किए तो उनका जो ब्लड टेस्ट था उसके अंदर जो उनके सी बी सी की और बहुत सारे टेस्ट किए होंगे आर एफेक्टर किया होगा यूरिक एसिड किया होगा तो उसके अंदर उनका जो ब्लड कम था सी बी सी उसके अंदर उनके जो प्लेटलेट्स थे वो सब्सटेंशली ड्रॉप नज़र आए मैंने वैसे आज तक इससे कम प्लेटलेट्स जो डेंगू के पेशेंट्स के अंदर नहीं देखे तो जो मेरे पास उनकी रिपोर्ट्स आई उस वक्त आम तो पर जो प्लेटलेट्स की रेंज होती है वो 150 से लेके 450 तक होती है इन थाउजेंड्स ठीक है यानी डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख होनी चाहिए लेकिन उन पेशेंट की जो प्लेटलेट उस वक्त जब हमारे मेरे पास जो रिपोर्ट्स आई क्योंकि वो डेली बेसिस पे या तो इवन दिन में दो दफ़ा भी करवा रहे थे तो वो पाँच हज़ार छः हज़ार दो हज़ार भी थे यानी टू भी प्लेट का था तो उन्होंने उनको कहा और शी शी शीवर शीवर एक्सेप्ट जॉइंट पेन उनको कोई ब्लीडिंग या कोई ऐसे सिम्टम जो कि लो प्लेटलेट की शक्ल में होते हैं ऐसे कोई सिम्टम उनको नहीं आ रहे मगर क्योंकि रिपोर्ट में अब वो रिफ्लेक्ट हो रहे थे उन्होंने कहा जी आप तो चल फिर नहीं सकती आप तो ये के, ये नहीं है इट्स अ सीरियस इशू और उन्होंने उनको एडमिट कर लिया वो तीन चार दिन एडमिट रही रहीं मुख्तलि तरह के ब्लड सैंपल्स और इंजेक्शन लगते रहे और उसके बाद जब वो थोड़ी सी रिकवर की तो उन्होंने कहा कि आप एक सीनियर जो पैथोलॉजिस्ट है उनको दिखाएं और वो हिस्ट्री लेती रहीं इस दौरान समहाओ उनके एक अजीज़ है जहाँ से उनके थ्रू मैंने काफ़ी किया आप रिफान साहब से भी करें जो उन्होंने बीमारी डायग्नोज की वो बीमारी थी थ्रोम्बोसाइटोपिनिया अच्छा अब हमारे पास जब वो आई तो ट्रस्ट मी ऑन दिस मुझे तो थ्रोम्बोसाइटोपेनिया का बिल्कुल आइडिया नहीं था कि यह बीमारी है क्या इसकी रीजंस क्या होती हैं इसकी डायग्नोसिस किस तरीके से करनी है पेशेंट सिम्टम फ्री है पेशेंट जो है अर्थराइटस या एक नॉर्मल जॉइंट पेन तो है मगर उसका इसके साथ डायरेक्ट कोई कोरिलेशन नहीं है अच्छा मैंने उनकी जब ब्लड रिपोर्ट्स देखी तो जाहिर है कंसिस्टेंट उनके जैसे ही उनके इंजेक्शन या उस तरह की हार्ट कोर मेडिसिन को छोड़ते थे तो उनका जो प्लेटलेट्स है वो ड्रॉप हो जाते थे वो तो दो हज़ार तीन हज़ार पाँच हज़ार के करीब चले जाते थे विच इज़ वेरी लो ऑफ़ कोर्स अच्छा अब वो हमारा पास्ट का दो हज़ार सोलह सत्रह अठारह का ये एक एक्सपीरियंस था कि हमने एक आ, रिसर्च कंडक्ट की थी हेपेटाइटिस सी के पेशेंट्स के अंदर जिसमें हमने वन ट्वेंटी इनिशली पेशेंट पे टू फोर्टी और इन टोटल हमने ट्वेल्व हंड्रेड हेपाटाइटस सी के पेशेंट्स को ट्रीट किया था और उनके मुख्तलिफ़ रिपोर्ट बी सी आर और बाकी चीज़ें हमें हमल्टीस वगैरह करवाते थे लेकिन उसके साथ कंसिस्टेंटली हम एक काम करते थे कि उनके सी बी सी करवाते थे क्योंकि उन पेशेंट्स के भी प्लेटलेट ड्रॉप होते थे जैसा डेंगी पे होते हैं इस तरह उसके अंदर भी आपके प्लेटलेट ड्रॉप हो जाते और वो हमें आइडिया था कि ये ईजीली हम उनको कुछ डाइट पैटर्न में आखिर में आपसे शेयर करता हूँ और कौन सी दवाई देते थे जिससे हम नहीं पाते तो हमने उसको मैंने उसको पढ़ा थ्रोम्बोसाइटोपेनिया क्या होता है इसके सिम्टम अगर आए उनकी सिमटोमेटिक पेशेंट्स तो एक बात है लेकिन अगर कोई सिम्टोमेटिक पेशेंट है उनको क्या होते हैं तो अपार्ट के चीज़ वायरस फ्री उनको हेपेटाइटिस सी नहीं था सारा कुछ था। उनके लिवर ठीक था लिवर के एंजाइम्स ठीक थे लेकिन उनके जो प्लेटलेट ड्रॉप हो रहे थे और जो थ्रोपोसाइटोपिनिया का एक सर्टेन स्टेज के ऊपर जो सिम्टम आते हैं जब वो एग्रीवेट होती है वो ऑलमोस्ट सेम थे जिस तरीके से जो कि हेपेटाइटिस सी के पेशेंट्स के अंदर भी या उन पेशेंट्स में हेपेटाइटिस सी में भी आप क्लस्टर बना लें तो उन पेशेंट्स की हम बात करें जिनका जिनके सी बी सी में प्लेटलेट ड्रॉप हो रहा तो आपने खैर उनसे कहा कि यस वी कैन ट्राई एन अटेम्प्ट्री लेकिन उसके लिए आप अपनी ये ये मेडिकल्स बंद कर दें और आप दो तीन हफ्ते के लिए ट्राई करें खैरस्टेड चॉइस कई दफा पेशेंट्स के पास चॉइस नहीं होती वो इतने फेल हुए होते हैं इतने इरीटेट या इतने कह दीजिए चैलेंज उनको डाइजेस्ट नहीं हो रहा था कि उन्होंने एग्जाम लिया आपने उनको वो ट्रीटमेंट अगेन वही किया जो यूजली हम अपडाइट सी के पेशेंट्स के साथ करते हैं अपने ख़ुराक ने उनसे रिक्वेस्ट की कि आप अपने चार हफ्ते के लिए प्रोटीन डाइट है गोश्त स्पेशली थोनावा गोश्त ऐसी चीज़ें वो बंद कर देनी है अगर हफ्ते में कोई एक आध आपको आधुआत खाना है तो आपने मटन शोरबे वाला काली मिर्च डाल के खाना दूसरा उनकी सुरख मिर्च बंद की और सॉरी रिप्लेस की कि सुरख मिर्च की जगह आपने जो है काली मिर्च लेनी है और खट्टी चीज़ें नहीं दही वो लोग उनसे पूछते हैं कि दही खा सकते हैं उनके दही खट्टा ही होता है दही मीठा नहीं होता लेकिन दही मीठी है मीठी नहीं दही टेक्निकली खट्टी ही होती है और अजवाइन सौंप का हमने उनसे केव एक चुटकी अजवाइन और हाफ टी स्पून सौंप ये सुबह शाम हमने कहा और उसके साथ दवाई जो हम हैपेटाइटिस सी के है यानी लिवर को सपोर्ट देने के लिए या डिटॉक्स करने के लिए दे रहे थे वो लेवर वो अपने दो डोज में उनसे थी इफ आई रिम्बर करेक्टली तो शायद तो पिछले साल की बात है एक सुबह एक शाम या एक सुबह एक दोपहर एक शाम इन्हीं दोनों से में से डोज और चार हफ्ते के अंदर कंसिस्टेंटली उनके जो प्लेटलेट्स हैं और वीकली उनके टेस्ट होते हैं प्लेटलेट्स के कुछ मेडिसन वहाँ छोड़ दी थी कुछ जो बेसिक थी वी चलती रही जैसे जॉइंट हेल्थ की बिल्कुल तो थी और वो आहिस्ता आहिस्ता उनके प्लेटलेट जो है वो डेढ़ सौ होने दिन उसके करीब आखिर डेढ़ सौ से ऊपर आपसे फ्रेंच के अंदर होते हैं उसके बाद हमने अगले महीने उनसे रिक्वेस्ट की कि आप लिवर को और ड्रॉप कर दें और एक टेबलेट कर दें या सुबह शाम कर दें इस तरह से और उसके बाद एज़ और राइट अच्छा कहने का या बताने का मकसद ये था कि नॉर्मल क्लेचर से कई दफ़ा थ्राम कहने से आपको जिस तरह की फीलिंग आती है जबकि दूसरी तरफ अगर सिंपल बता दिया जाए कि भाई फ्लेवर थोड़ा सा वीक है कि प्लेटलेट फॉर रीज़न पूरे नहीं बना रहा आप ये सिमटमेटिक हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है और आप ये दवाई लीजिए ये ख़ुराक में एहतियात कीजिए तो दो महीने के अंदर ही कम आउट ऑफ दैट ट्रामा जिसको वो मतलब जो मॉडर्न साइंस है वो कह रही थी कि नहीं दाना करी। कि ये खुदा खास खासा अला माफ़ करें ये ब्लड कैंसर या ऐसी किसी स्टेज की तरफ जा रही है तो आप सब लोगों की सेहत के लिए तो बहुत सारी दुआई बहुत शुक्रिया